आज मैंने इंटरनेट पे देखा एक हड्डी चटकाने वाला गैजेट। ओ भाई, ये तो भयंकर हड्डियां चटका रहा है। फिर मेरे दिमाग में एक आइडिया आया, इससे तो यार आसानी से घर में ही बना सकते हैं। तो फिर मैंने जुगाड़ लगाकर अपनी चार्जिंग केबल और दो पोछों को आपस में बांध दिया और फिर इसे ट्राई करते ही ओ दोस्तों, ये तो टूट गया पूरा। यार इसकी तो बहुत बुरी हालत हो गई। तो फिर मुझे लगा इसे तो ऑनलाइन खरीदना ही पड़ेगा, तो मैंने इसे खरीद लिया। उसके बाद जब मैं बैठकर इसके ट्यूटोरियल देख रहा था तभी बेल बजी। एक्साइटेड हूं इसे टेस्ट करने के लिए। और फिर फाइनली जब मैंने इसे टेस्ट किया, यार इसने तो सही से काम ही नहीं किया।